the bet. I hope that you all are aware of this word bet, because you would have, you know, kept with your friends bet that today we are going to keep this bet and there will be one condition that if I win this bet, you're going to give me this or you're going to give me that, right? So I hope you all are aware of this word bet. हम हमेशा अपने फ्रेंड्स के साथ बेट लगाते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम हम अपने फ्रेंड्स के साथ बेट लगाते हैं. सो सिमिलरली इन दिस स्टोरी वी आर गोइंग टू रीड अबाउट फ्यू पर्सन्स, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने बेट लगाई थी, व्हाट वाज देयर बेट एंड वेदर दे वन दैट बेट और नॉट, दिस वी आर गोइंग टू रीड इन द चैप्टर. सो फॉर रीडिंग इन द चैप्टर लेट्स मूव फॉरवर्ड. एंड नाउ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इन द चैप्टर, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ एक चैप्टर की होती है दैट यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द कैरेक्टर्स इन द चैप्टर. So the narrator means who is narrating the whole story. Then the second, the first important character that you are going to find his name in every single slide is Mr. Phileas Fogg. Okay, this is the important character in the story. Then the second important character is Jean Passepartout. He is the attendant. That means he is a, you can say, helper or worker of Phileas Fogg. Phileas Fogg के हेल्पर हैं पासे पार्ट आउट. सो द इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर इन दिस चैप्टर इज फर्स्ट इज फिलिस फॉग एंड सेकेंड इज जीन पासे पार्ट आउट. नाउ दीज नेम्स एंड्रयू स्ट्राउट, जॉन सुलेवान, गॉथियर राल्प, सैम्यूल फैलेंटीन, थॉमस फ्लानगन, ये फिलिस फॉग के फ्रेंड्स हैं. दीज दे आर फाइव फ्रेंड्स ऑफ फिलिस फॉग. Now the story starts like this. This story is divided into scenes. Like if first scene is finishing, then comes the second scene. That means हर एक चीज chronological order में चल रही है. A man dressed in a suit is sitting in a chair, looking at an old-fashioned watch on a chain. That now a person यहाँ एक person है जो एक chair में बैठ के अपने watch को देख रहे हैं. Now who is this person? This person is Mr. Fogg. Mr. Phileas Fogg, an English gentleman, lives by himself in London. So in this scene one, we are going to learn something about Phileas Fogg, that he lives in London and he's a man with an ordinary mind and regular habits, which who lives by the clock. Matlab he was who lives by the clock, that means he was very punctual regarding each and everything. Matlab wo time ke bahut punctual the, as you can see in the picture that even right now he's looking at his watch. Matlab wo har ek cheez jo bhi karte the wo apne time ke hisab se hi karte the. It is the same things every day at the same time to the minute. लाइक वी ऑल, हम लोग क्या करते हैं, वी मेक टाइम टेबल. आई एम श्योर दैट इस लॉकडाउन में भी यू वुड हैव मेड योर टाइम टेबल एंड स्पेशली ड्यूरिंग योर एग्जाम टाइम्स यू मेक योर टाइम टेबल दैट अर्ली इन द मॉर्निंग आई एम गोइंग टू गेट अप, देन आई एम गोइंग टू गिव दिस मच ऑफ टाइम टू दिस सब्जेक्ट. एंड वट हैपन्स, आप उस टाइम टेबल को यू हार्डली फॉलो फॉर वन वीक एंड कई बार क्या होता है, टाइम you don't follow the correct time, right? But this person in the story, Mr. Fogg, he's very punctual regarding the time. और ये कैसे पंचुअल थे ये हम आगे पढ़ेंगे. Mr. Fogg has just dismissed his previous personal assistant. Dismissed मतलब निकाला गया. उन्होंने अपना जो previous जो पुराना personal assistant था उनको क्यों निकाला था? Because he brought in water for shaving that was 2 degrees colder than it should have been. मतलब इन्होंने अपने पुराने पर्सनल अटेंडेंट को, असिस्टेंट को इसलिए निकाला था क्योंकि वो इनके शेविंग वाटर 2 डिग्री कोल्डर था, वो तब ले आया था इसलिए. नाउ यू कैन सी कि इनको पंचुअलिटी इतनी ज़्यादा पसंद है कि जो लास्ट पर्सन था वो थोड़ा पंचुअल नहीं हुआ तो इन्होंने क्या किया, उसको अपने जॉब से निकाल दिया. अब ये क्या कर रहे हैं, नाउ ही इज़ इंटरव्यूइंग एंड एप्लीकेंट फॉर द जॉब. नाउ ही सर्चिंग फॉर न्यू एप्लीकेंट, मतलब कोई और पर्सन ढूंढ रहा है उसकी जगह. नाउ दिस इज द पिक्चर, फ्रॉम द पिक्चर इटसेल्फ आई थिंक आप लोग समझ सकते हैं कि देर आर टू पीपल, वन पर्सन, एक पर्सन एक दूसरे पर्सन का इंटरव्यू ले रहे हैं. सो नाउ हुआ दे, मिस्टर फॉग, एक पर्सन आया है जो इनका एज अ असिस्टेंट काम करना चाहता है, उनका इंटरव्यू ले रहे हैं
और उनको उन्होंने उसने अपना नाम क्या बताया उस पर्सन ने, उसका नाम था जीन पासे पाटाउट. इफ़ यू रिमेंबर इन द फर्स्ट स्लाइड जब हम कैरेक्टर्स के बारे में बता रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि मिस्टर फॉग एंड पासे पाटाउट इज द इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर इन दिस स्टोरी. सो यू शुड बी अवेयर ऑफ देयर नेम एंड देन एंड देयर करेक्ट प्रोनंसिएशन. नाउ वॉट इज मिस्टर फॉग सेइंग? वेल, आई होप यू कैन स्टिक टू टाइम. I get up every morning at 8 o'clock. तो वो उसको बता रहे हैं कि I hope कि तुम time के punctual हो. और क्यों? क्योंकि वो अपना time table बता रहे हैं कि मैं morning में 8 o'clock उठता हूँ. I want my tea and toast at exactly 23 minutes past 8. 23 minutes past 8 का time होता है मतलब 8:23. मतलब मैं अपना breakfast कितने बजे करता हूँ? 8:23 में. I get up early in the morning at 8 o'clock. और मैं अपना ब्रेकफास्ट 8:23 AM में करता हूँ. यू शैल ब्रिंग इन माई शेविंग वाटर एट 9:37. अब वो अपना शेविंग, सॉरी दिस इज द टाइपिंग एरर, हियर इट इज शेविंग इंस्टेड ऑफ दैट आई हैव रिटन सेविंग, सो दैट इज माई मिस्टेक. ओके, नाउ ही सेइंग दैट मैं क्या करता हूँ, तुम मुझे अपना वो डिग्री भी बताया उन्होंने कि तुम शेविंग वाटर है, तुम इतने डिग्री में सेल्सियस में वो मुझे लाके दोगे. आई हैव माई बाथ एंड ड्रेस एट 9:40. मतलब 9:40 में मैं अपना नहा लेता हूँ और अपने कपड़े पहन लेता हूँ. आई लीव द हाउस एग्जैक्टली एट 11:30 फॉर द रिफॉर्म क्लब. अब मैं अपने क्लब के लिए भी निकल जाता हूँ. I have my meals at the club and come back at midnight. तो अभी वो अपने हर एक चीज़ अपने टाइम टेबल बता रहे होते हैं कि मैं कितने बजे उठता हूँ, मैं क्या करता हूँ. तो फ्रॉम टमोरो ऑनवर्ड्स तुम्हें ये सारी चीज़ें मेरे लिए करनी होगी. और वो क्या बोलते हैं कि दिस इज़ माई इनवेरिएबल रूटीन. इनवेरिएबल रूटीन मतलब अनचेंजिंग शेड्यूल, मतलब ये शेड्यूल जो है वो कभी चेंज नहीं करता, इट इज़ ऑलवेज द सेम. सो यू हैव टू फॉलो द करेक्ट टाइमिंग्स ऑफ माई शेड्यूल. I will tolerate no change or delay in anything. What is the time now? अब वो क्या कहते हैं कि मुझे बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकता, tolerate नहीं कर सकता अगर तुम कोई भी काम में delay करोगे. और वो उससे पूछते हैं कि अभी time क्या हो रहा है. तो पासे पाटाउट ने बताया कि it is 22 minutes past 11. That means 11:22 हो रहे हैं. तो मिस्टर फॉग क्या कहते हैं कि you are 4 minutes too slow. मतलब तुम 4 मिनट बहुत धीरे चल रहे हो, but it's okay. तो उन्होंने क्या बताया कि आज 2 अक्टूबर 1872 में आज से मैं तुम्हें अपनी सर्विस में रखता हूँ. एंड देन ही सेज दैट अब मैं क्लब जा रहा हूँ और मैं मिडनाइट को वापस आऊँगा. एंड प्लीज लुक एट द इंस्ट्रक्शंस इन द पैंट्री एंड फॉलो देम. मतलब पैंट्री इज अ स्मॉल रूम और किच रूम बिसाइड योर किचन जहाँ हर एक आपका खाने का आइटम रखा होता है. सो दैट एज यू ऑल नो कि हम अपने घर में खाने का स्टॉक्स तो रखते हैं. सो दिस इज द प्लेस वेर यू पुट ऑल योर यू नो एसेंशियल आइटम्स ऑफ फूड. नाउ इन द फर्स्ट सीन वी हैव स्टडीड दैट मिस्टर फॉग अपने जो न्यू असिस्टेंट है उनको अपना टाइम टेबल बताते हैं दैट एट व्हाट टाइम आई गेट अप, व्हाट डू ऑल आई डू. इन द सीन 2 वी आर गोइंग टू रीड दैट. अब क्या हुआ, रिफॉर्म क्लब में जब मिस्टर फॉग आए देयर वर हिज 5 फ्रेंड्स वर सिटिंग देयर. एंड वो क्या कर रहे थे, वो एक कार्ड रूम में बैठ के अपने कार्ड्स के साथ खेल रहे थे. आई होप दैट यू ऑल आर अवेयर ऑफ द कार्ड गेम. फिलीज फॉग इज प्लेइंग कार्ड्स विथ हिज फ्रेंड्स. मतलब अब फॉग क्या, मिस्टर फॉग क्या कर रहे हैं, वो अपने फ्रेंड्स के साथ कार्ड खेल रहे हैं. एंड हु आर हिज फ्रेंड्स? एंड्रयू स्ट्राउट, जॉन सुलेवान, सैमुअल फैलेंटीन, थॉमस फलानगन एंड गॉथियर राल्म. अब इनके जो एक फ्रेंड है उन्होंने क्या किया, ही वॉज रीडिंग अ न्यूज़पेपर एंड न्यूज़पेपर में हेडलाइन में उन्होंने क्या पढ़ा कि एक बैंक रॉबरी हुई है. बैंक रॉबरी इज वेयर थीव्स गेट इन टू द बैंक एंड वहाँ से चोरी कर ले आते हैं. तो उन्होंने ये पढ़ा न्यूज़पेपर में. 55,000, दिस इज द करेंसी ऑफ यूनाइटेड किंगडम. एज यू ऑल नो द करेंसी ऑफ इंडिया इज रुपीज. सो सिमिलरली इन यूनाइटेड किंगडम इट इज रुपीज इज नोन एज पाउंड. एंड वहाँ का एक पाउंड व्हेन इट इज वहाँ का एक पाउंड यहाँ आके एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा अमाउंट होता है. तो एज यू कैन सी 55,000 पाउंड इज वेरी मच. अब इन्होंने क्या बोला कि जिस पर्सन ने भी ये 55,000 पाउंड्स लिए हैं
वो थीफ यहाँ से हैड फ्लेड द कंट्री इन द गाइज, गाइज मतलब वो इस कंट्री को छोड़ के चले गया होगा अपना अपीयरेंस बदल के। तो मिस्टर स्ट्राउट क्या कहते हैं, द वर्ल्ड इज लार्ज इनफ फॉर द मैन टू डिसअपीयर, मतलब ये जो वर्ल्ड है, हम सिर्फ कंट्री की बात नहीं कर रहे हैं, हम वर्ल्ड की बात कर रहे हैं कि वर्ल्ड बहुत ज़्यादा बड़ा है और वो कहीं भी जाके छुप सकता है। ये किसने बोला, मिस्टर स्ट्राउट ने। सो नाउ मिस्टर फॉग इज सेइंग कि इट वॉज वंस, मतलब ये एक टाइम में हुआ करता था। नाउ यू कैन गो अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज, मतलब अब आप पूरे वर्ल्ड में घूम के कितने डेज में वापस आ सकते हो, 80 डेज में। मिस्टर सुलेवान, बट दैट डजन इंक्लूड बैड वेदर, शिपरेक्स, रेलवे एक्सीडेंट्स एंड सो ऑन। शिपरेक्स का मतलब होता है जब बोट सिंक हो जाती है, शिप सिंक हो जाती है या फिर कोई डिस्ट्रक्शन हो जाता है। आई एम विलिंग टू बेट 2,000 pounds एंड इट कैन नॉट बी डन। तो अब ये लोग मिस्टर सुलेवान या जितने भी मिस्टर फॉग के फ्रेंड्स थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक बेट लगाए, क्योंकि मिस्टर फॉग ने क्या बोला कि वी कैन रोम अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज। एंड अगर ये प्रैक्टिकली सोचे, इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर एनी वन ऑफ अस कि हम पूरे वर्ल्ड में, कंट्री की बात नहीं हो रही, इंडिया इज़ अ कंट्री और इंडिया में एज यू ऑल नो देर आर मैनी स्टेट्स। तो ये क्या, किसकी बात करें, ये वर्ल्ड की बात करें, पूरे वर्ल्ड में इनके फ्रेंड्स ने 2,000 pounds की बेट लगाई कि पूरे वर्ल्ड में कोई भी पर्सन 80 डेज में घूम नहीं सकता। मिस्टर फॉग राइटिंग आउट अ चेक, गुड। वी विल स्टार्ट राइट अवे, आई विल टेक द ट्रेन। मिस्टर फॉग ने क्या किया, उन्होंने अपने पॉकेट से एक चेक निकाला, उस चेक में कुछ लिखने लग गया। उन्होंने क्या बोला अभी कि आई विल टेक द ट्रेन दैट लीव्स एट 8:45 PM एज टुडे इज वेडनेसडे 2nd October, आई शैल बी ड्यू हियर ऑन सैटरडे 21 December एट 8:45 PM। तो इन्होंने क्या बोला, सी स्टूडेंट्स दिस स्लाइड इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, सो प्लीज़ गो थ्रू दिस स्लाइड वंस अगेन। इन्होंने बोला कि आज 2nd October है, विच वी हैव ऑलरेडी स्टडीड अर्लियर इन द प्रीवियस स्लाइड, जब उन्होंने व्हेन ही वाज हायरिंग हिज पासे पार्ट आउट, तब भी उन्होंने कहा था कि टुडे इज 2nd October एंड फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स यू आर गोइंग टू वर्क विथ मी। सो हियर नाउ ही सेइंग कि आज 2nd October है और टाइम हो रहा है 8:45 PM में मैं यहाँ से निकल जाऊँगा। तो मैं वापस कब आऊँगा, 80 डेज कब कम्प्लीट होंगे, 21 December को 8:45 PM में। तो उन्होंने हर एक चीज़ कैलकुलेट की थी कि आज 2nd October में मैं यहाँ 8:45 में यहाँ से निकलूँगा और 21 December में जब 80 डेज पूरे हो जाएंगे मैं यहाँ वापस आ जाऊँगा। इफ आई एम नॉट हियर देन विच देन, वो क्या बोलते हैं कि अगर मैं यहाँ नहीं आऊँगा तो ये जो 20,000 pounds का चेक है ये तुम अपने पास रख लेना। नाउ इफ़ यू रिमेंबर, जो उन्होंने इनके फ्रेंड्स ने 2,000 pounds की बेट लगाई थी, पर मिस्टर फॉग ने अपने तरफ से 20,000 की बेट लगा दी, दैट मीन्स ही वॉज वेरी श्योर दैट विद इन 80 डेज ही विल बी एबल टू रोम अराउंड द वर्ल्ड। नाउ सीन 3, एज यू कैन सी इन द पिक्चर देर इज सम वन बॉय जो किसी की बात ओवर हियर कर रहा है, मतलब सुन रहा है। मिस्टर फॉग रशेज इन टू हिज रूम एंड स्पीक्स टू पासे पार्ट आउट, मतलब मिस्टर फॉग वेंट टू पासे पार्ट आउट एंड ही स्पोक टू हिम, उन्होंने उन सब चीज़ों के बारे में बताया। मिस्टर फॉग, वी लीव होम इन 10 minutes, मतलब हम 10 minutes में घर से निकल जाएंगे और मैं चाहता हूँ कि तुम भी मेरे साथ इस जर्नी में वापस आओ, मेरे साथ चलो। अनोन टू मिस्टर फॉग, ही इज़ बीन फॉलोड बाय मिस्टर फिक्स, अ डिटेक्टिव फ्रॉम स्कॉटलैंड। सी इफ यू रिमेंबर, मैंने इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर्स बताए थे, दैट वॉज मिस्टर पासे पार्ट आउट एंड मिस्टर फॉग। नाउ द थर्ड इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर दैट यू हैव टू रिमेंबर, हिज नेम इज मिस्टर फिक्स, ठीक है। मिस्टर फिक्स पुलिस लंदन में पुलिस थे, ठीक है। तो इनको क्या लगा, ये मिस्टर फॉग के घर के बाहर खड़े होकर उनकी बातें सुन रहे थे और उनको क्या लगा कि जो, अगर आपको याद होगा कि इनके यहाँ बैंक रॉबरी हुई थी, तो इनको लगा कि मिस्टर फॉग के पास इतना ज़्यादा कैश है कि वो पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर रहे हैं, दैट मीन्स रॉबरी भी इन्होंने की होगी क्योंकि इनके पास इतना पैसा है, ये घूम पा रहे हैं पूरे वर्ल्ड में। अदरवाइज आप लोगों को भी पता है कि इट इज़ नॉट पॉसिबल, इतने पैसे आपको पूरे वर्ल्ड का टूर के लिए यू नीड अ लॉट ऑफ मनी।
आई विल फॉलो द ट्रैवलर्स एंड ट्राई टू अरेस्ट फॉग. तो ये मिस्टर फिक्स कहते हैं कि मैं इन ट्रैवलर्स को फॉलो करूंगा और मिस्टर फॉग को बाद में जाके अरेस्ट कर लूंगा. नाउ कम्स द सीन फोर. नाउ इन दिस सीन फोर मिस्टर फॉग एंड पासीपार्टाउट वर इन अलाहाबाद. मतलब अब ये इंडिया आ गए थे. इंडिया में देवर वॉचिंग अ फ्यूनरल प्रोसेशन. फ्यूनरल प्रोसेशन जब किसी का अंतिम संस्कार करते हैं उसको कहते हैं. तो दे सॉ कि देर वॉज अ यंग वूमेन हु वॉज ड्रेस्ड इन यू नो वेरी हैवी ज्वेलरी और वो एक व्हीकल के पीछे चल रही थी. और वो कौन सा व्हीकल था जिसमें एक डेड बॉडी को कैरी करते हैं. तो मिस्टर फॉग ने कहा कि माइट बी ये जो पीपल हैं इस लेडी को कहाँ लेके जा रहे हैं, इसको मारने के लिए लेके जा रहे हैं. सो वी मस्ट सेव हर. तो पासीपार्टाउट ने कहा कि सर द क्लॉक इज टिकिंग एन योर बेड. मतलब पासीपार्टाउट मिस्टर फॉग को याद दिला रहे थे कि सर अब आपका क्लॉक चल रही है, मतलब टाइम भागते जा रहा है और आपको आपकी बेड भी याद रखनी चाहिए. तो मिस्टर फॉग ने कहा कि कोई बात नहीं, हम थोड़ा सा टाइम निकाल के इस लेडी को बचा लेंगे. तो पासीपार्टाउट ने क्या किया, ही क्विकली रेस्ट इन विद अ वुमेन हुज नेम इज ओदा. लेट अस बी ऑफ. तो वो उस लेडी के पास गए, ओदा के पास पासीपार्टाउट, और उसको बोला कि चलो हम यहाँ से भागते हैं. तो नाउ द लेडी वॉज वेरी हैप्पी. उसने कहा कि थैंक यू, आपने मुझे यहाँ से रेस्क्यू किया. और उसने कहा कि मैं आपका जो आपने मेरे लिए एहसान किया है वो कभी नहीं भूलूंगी. Now what happened? Odha accompanies them on the rest of the journey. Now who did she accompany? Mr. Fogg and Mr. Passepartout ko Odha bhi ye tino ne aage ki journey saath mein ki. After many nail biting adventures traveling around the world, nail biting usually there are many people jo jinki ek habit hoti hai nail bite karne ki, and there are few jab wo tension mein hote hai, when they are nervous they bite their nail. So now नेल बाइटिंग एडवेंचर्स ये इसलिए यूज़ किया गया है कि जैसे अगर आपको जैसे अलाहाबाद में आके इन्होंने ये चीज़ की, एक लेडी को सेव किया, वैसे ही ये जब अलग अलग कंट्री में गए, अलग अलग जगह में गए, तो इनके साथ कुछ ना कुछ अलग अलग एडवेंचर हो रहा था. तो कई ऐसे एडवेंचर करने के बाद ये लोग फाइनली इंग्लैंड में पहुंचे 21 दिसंबर. इफ़ यू रिमेंबर द डेट, जब उसने क्या बोला था कि मैं 21 दिसंबर को वापस आ जाऊँगा, बट द टाइम उसने क्या बताया था, 8:45 PM. एंड राइट नाउ द टाइम इज 11:40 AM. तो इनको सिर्फ 6 घंटे बचे थे लंदन पहुंचने में और अपनी बेट को जीतने में. नाउ व्हाट हैपेंड, ऑल दिस टाइम मिस्टर फिक्स वाज आल्सो फॉलोइंग मिस्टर फॉग. मतलब हर टाइम जो मिस्टर फिक्स, अगर आपको मैंने बताया था, जो पुलिसमैन है लंदन के, वो इनको फॉलो कर रहे थे मिस्टर फॉग को. और जैसे ही उनको टाइम मिला उन्होंने क्या किया, मिस्टर फॉग को अरेस्ट कर लिया और उनको जेल में डाल दिया विदाउट इवन आस्किंग हिम. मतलब उससे पूछा भी नहीं. सून इट इज क्लियर दैट मिस्टर फिक्स हैज मेड अ मिस्टेक. हाउएवर इज इट टू लेट टू विन द बेट. अब क्या हुआ, जैसे मिस्टर फिक्स को पता चला कि मिस्टर फॉग बैंक रॉबरी में नहीं थे, ही वॉज नॉट द थीफ, तो उन्होंने मिस्टर फॉग को छोड़ दिया. अब क्योंकि इफ़ यू रिमेंबर जब ये पहुंच गए थे 11:40 में, तो इनके पास सिर्फ 6 आवर्स थे. तो क्या आपको लगता है कि ये बेट जीत गए होंगे? नाउ वी आर गोइंग टू कंप्लीट द चैप्टर टुमारो इन द नेक्स्ट वीडियो. Till then, watch this video and I know you might be curious to know whether ye bet jeete or nahi jeete, that we are going to continue tomorrow.